सो वेलकम बैक गाइस महा ऑटोमोबाइल्स के आपके अनदर व्लॉग में आपका एक बार फिर से स्वागत है। हमारे पास गाड़ी आई है हुंडई i20। गाड़ी में सस्पेंशन में नॉइज़ आ रही है काफ़ी और गाड़ी की करनी है हमें सर्विस। तो आइए टाइम वेस्ट करते ज़्यादा कम करते हैं और चेक करते हैं। सबसे पहले गाड़ी का टायर खोलते हैं और चेक करते हैं कि गाड़ी में किस चीज़ में आवाज़ है। तो हमने डायग्नोस किया, तो डायग्नोस करने के बाद हमें पता चला कि इसमें गाड़ी के जो इसमें लिंक रोड लगी होती है इसकी, इसमें नॉइज़ आ रही है और जंपिंग रोड के बुश में। तो हमने इसकी लिंक रोड बाहर निकाल ली है। अभी इसको चेक करा है हमने, तो इसमें आवाज़ आ रही है और इसके जंपिंग रोड के बुश निकालेंगे, जंपिंग रोड के बुश चेंज करेंगे। सो फाइनली अभी चेक कर लिया हमने। तो अब हमने ये देखिए लिंकेज रोड इसकी ये बाहर निकाल ली है और अभी नई लिंक रोड मंगाई है हमने हुंडई की। ये देखिए नई लिंक रोड आ गई है। इसे करते हैं इंस्टॉल। इसे इंस्टॉल करने के बाद जंपिंग रोड के बुश डालते हैं, फिर गाड़ी की करते हैं सर्विस। तो अभी इंस्टॉल कर रहे हैं हम लिंक रोड को। दो 14 नंबर के बोल्टों पर लगी होती है, नटों पे। गाड़ी का कूलेंट निकालेंगे। कूलेंट है नहीं गाड़ी में, पानी हो रहा है ज़्यादातर। एयर फिल्टर की कंडीशन दिखाते हैं आपको। एयर फिल्टर की कंडीशन देखिए कैसी हो रही है। ये निकाला है एयर फिल्टर हमने बाहर, कुछ इस तरीके से हो रही है एयर फिल्टर की कंडीशन। ये देखिए एयर फिल्टर करते हैं चेंज, ऑयल कूलेंट चेंज करेंगे। तो लेफ़्ट साइड की भी हमने लिंक रोड बाहर निकाल ली है। अभी गाड़ी का कर रहे हैं ऑयल ड्रेन। ऑयल ड्रेन करते हैं और गाड़ी में फिर चेंज करेंगे ऑयल फिल्टर और एयर फिल्टर और कूलेंट। तो ये देखिए अभी गाड़ी का ऑयल और रेड ड्रेन। ऑयल का ड्रेन नट खुल गया है। ऑयल की कंडीशन देखिए आप, कितनी काली हो रही है ऑयल की कंडीशन। काफ़ी चल गया इंजन ऑयल। ये देखिए अभी इसका कैप लूज़ कर देते हैं ऑयल ड्रेन वाला चलने वाला, जिसकी वजह से थोड़ा वो जो एयर होती है उसके साथ वो ऑयल निकल जाएगा नीचे को। कुछ इस तरीके से देखिए ऑयल की कंडीशन हमने आपको दिखाई है। लिंक रोड हमने इसमें नई लगा दी है। ये देखिए नई लिंक रोड इंस्टॉल हो गई है। जंपिंग रोड के बुश भी डल गए हैं। ऑयल की कंडीशन कुछ इस तरीके से है। देखिए कितना काला हो रहा है इंजन ऑयल और ऑयल फ़िल्टर दोनों खुल चुके हैं। अभी नया ऑयल फ़िल्टर लगाते हैं। ऑयल फ़िल्टर ये आ गया नया, नया ऑयल फ़िल्टर लगा रहे हैं। अभी गाड़ी में डालते हैं इंजन ऑयल। इंजन ऑयल हम यूज़ करते हैं गाड़ी में 5W30 फुली सिंथेटिक। अब इस इंजन ऑयल पे 10,000 किलोमीटर या 1 साल पे सर्विस होती है। इसका कंपनी रिकमेंड करती है 10,000 किलोमीटर या 1 साल। तो इंजन ऑयल गाड़ी में डल चुका है। अभी हम गाड़ी को दिखाते हैं आपको कैबिन फ़िल्टर। गाड़ी का कैबिन फ़िल्टर कहाँ लगा होता है, लेफ़्ट साइड के ड्राइवर डोर की साइड आएंगे आप। तो इसका जो ग्लो बॉक्स होता है, इसे ग्लो बॉक्स को नीचे करेंगे। करने के बाद इसमें साइड में दो लॉक लगे होते हैं। ये देखिए हमने ग्लो बॉक्स नीचे करा, इजीली नीचे हो जाता है। तो सबको पता है इसको साइड से एक लॉक इधर साइड से निकालेंगे, एक लॉक दूसरी साइड से निकालेंगे और पूरा ग्लो बॉक्स ऐसे ही नीचे आ जाएगा। अब दिखाते हैं आपको केबिन फ़िल्टर की लोकेशन। सो ये देखिए गाइस केबिन फ़िल्टर इसके अंदर लगा हुआ है बॉक्स के अंदर। उसका ये लॉक है, इसे दोनों साइड से ऊपर से पुश करेंगे, ये बाहर की साइड आ जाएगा आराम से, बहुत ही ईजिली आ जाएगा। इसमें ही आपको दिख रहा होगा पत्ते वगैरह देखिए पड़े हुए हैं, इससे पता चल जाएगा कि आपको केबिन फ़िल्टर की कंडीशन क्या हो रही होगी। कैब बिल्कुल फ़्लो नहीं आ रहा था, बहुत हल्का फ़्लो आ रहा था इसमें एसी में। सो हमने देखा। तो आइए इससे सबसे पहले केबिन फ़िल्टर निकालने से पहले हमें इसका ब्लोअर वगैरह सब बंद करना पड़ेगा। इस चीज़ का खास तौर से ध्यान रखना है कि जब हम केबिन फ़िल्टर निकालते हैं गाड़ी का, तो हमारी गाड़ी का जो ब्लोअर है वो बंद होना चाहिए। तो वरना हम केबिन फ़िल्टर निकालते हैं तो सारी गंदगी धूल मिट्टी सब वो वहीं से खींच लेता है। कुछ पत्ते वगैरह पड़े होते हैं तो वरना ग्लो बॉक्स में अंदर ही गिर जाते हैं वो। तो इसलिए पहले ये इस चीज़ की सावधानी हमें बरतनी पड़ेगी। तो हमने एसी का ब्लोअर कर दिया बंद। अब निकाल रहे हैं केबिन फ़िल्टर बाहर। आपको केबिन फ़िल्टर की कंडीशन दिखाते हैं, केबिन फ़िल्टर कितना गंदा हो रहा है इस गाड़ी का। सो देखिए गाइज आपको केबिन फ़िल्टर दिखाते हैं इसका। ये आ गया केबिन फ़िल्टर बाहर। अभी हल्की सी धूल उड़ा के दिखाएंगे, बहुत हल्की सी। कैमरे में देखिएगा हमारे कैसा व्यू आएगा। ये देखिए ओ भाई, लिटरली भाई बहुत ज़्यादा चौक है भाई। ये देखिए कंडीशन केबिन फ़िल्टर की, ओफो। सो गाइस हमने केबिन फ़िल्टर अभी मंगवाया है नया। नया केबिन फ़िल्टर लगाते हैं गाड़ी में, आपको दिखाएंगे
कैबिन फ़िल्टर फाइनली आ चुका है हमारा नया हुंडई का। कैबिन फ़िल्टर फिट करेंगे। कैबिन फ़िल्टर हमने बिल्कुल नया मंगा लिया है, ब्रांड न्यू। कैबिन फ़िल्टर करते हैं चेंज। हुंडई किया है ना। अभी कैबिन फ़िल्टर लगाते हैं गाड़ी में। सो कैबिन फ़िल्टर लगाने का प्रोसेस भी वही है जैसे हमने आपको निकाल के दिखाया था, वैसे ही लगेगा सेम टू सेम। सो ये देखिए गाइस, ये कैबिन फ़िल्टर हमने अंदर इंस्टॉल कर दिया है। अभी इसका लगाएंगे कवर कैबिन फ़िल्टर का, जो हमने निकाल के दिखाया था आपको, उसे कवर को लगाएंगे। कवर लगाने के बाद गाड़ी की टेस्ट ड्राइव लेंगे, फिर गाड़ी की वॉशिंग कराएंगे। सो कैबिन फ़िल्टर लग गया है। अभी इसको बहुत ईजिली ग्लो बॉक्स को इसको फिट कर देंगे। दोनों लोगों में नीचे बैठाने के बाद हाथ से ऊपर उठा दो इसको सीधा, ये बैठ जाता है बहुत ईजिली।